निर्माण के हर काम में बारीकी और मजबूती ही हमारी असली पहचान है। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि हमारे ये मेहनती और हुनरमंद कारीगर किस तरह रड बाइंडिंग और बेंडिंग के काम को पूरी सटीकता के साथ अंजाम दे रहे हैं। हर एक इंच का सही माप और सही एंगल ही स्ट्रक्चर को मजबूती देता है। सरिया मोड़ने का काम हो या कोई और पेचीदा निर्माण कार्य, हमारे आदमी हर प्रोजेक्ट को पूरी जिम्मेदारी और लगन के साथ पूरा करते हैं। आधुनिक मशीनों और हमारे अनुभवी स्टाफ का ये तालमेल ही है जो काम को बेहतर बनाता है। अगर आपको हमारा काम पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करें।